अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद शबीर। आप देख रहे हैं शबीर टेक्निकल टीवी। दोस्तों, एक सुपर एशिया की वॉशिंग मशीन है। कस्टमर की कंप्लेन है कि इसमें आवाज़ बहुत आ रही है, तो चलो चेक करते हैं इसमें क्या मसला है। तो इसको प्लग इन कर लेते हैं पहले। दोस्तों, वीडियो पे चलने से पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल सब्सक्राइब किया उनसे दरख्वास्त है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जो भी नई वीडियो आए आपको मिल सके। तो दोस्तों, ये पहले इसकी वॉशिंग साइड चेक करते हैं कि साउंड के स्पिनर में है या वॉशिंग में है। दोस्तों, वॉशिंग 2 वे में सेट किया हुआ है और अच्छे से वर्क कर रहा है। कोई इसमें साउंड नहीं है, किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। ये आप नए मॉडल की मशीन है। इसका स्पिनर चेक कर लेते हैं। आवाज़ आपको आ रही होगी, बहुत साउंड है इसमें। स्पिनर पे बहुत साउंड है। चलो इसको चेक करते हैं कि इसमें मसला क्या है। दोस्तों, इसके बैक साइड पे आ जाना है आपने, प्लग को ऑफ कर देना है, स्विच को निकाल देना है सेफ्टी के लिए, और इसका ये पीछे का कवर खोल लेना है। इसमें ये छोटे छोटे स्क्रू लगे होते हैं, इनको खोल के, चलो मैं खोल लेता हूँ, वीडियो लंबी ना हो जाए, फिर मैं आता हूँ वीडियो पे। दोस्तों, ये कवर मैंने हटा लिया है, इसका स्क्रू खोल के कवर हटा लिया है। आपने सबसे पहले इस पर ये करना ये है कि इसकी जो ये यहाँ पे ये ब्रेक लगी होती है, आपने इसको बहुत ज़्यादा लेना है कि चलते हुए ये टच तो नहीं कर रही, क्योंकि बाद औक़ात इसकी ये ब्रेक जो है वो इस मोटर के साथ जो ब्रेक शू हैं उसके साथ टच होते हैं, तो इस वजह से उसके इस तरह की आवाज़ आती है। तो सबसे पहले तो आपने इसका बहुत ज़्यादा लेना है। तो वैसे तो इसकी ब्रेक सही लग रही है, लेकिन चला के चलो देखते हैं कि चलते हुए कहीं टच तो नहीं करती। दोस्तों, उसके लिए आपने इस कवर को बंद ही रखना है, क्योंकि पता है आपको कवर आप खोलेंगे तो ये इसका यहाँ पे स्विच 2 वे स्विच लगा होता है, तो वो उसको ऑपरेट नहीं करने दे। मैं जल्दी से इसको प्लग इन कर लेता हूँ। दोस्तों, इसका कोई इशू नहीं है, ब्रेक भी टच नहीं कर रही है। फॉल्ट इसका कहीं ऊपर ही है, ड्रम में या इसकी बेरिंग शेयरिंग, ये खोल के चेक करना पड़ेगा। तो ब्रेक शू, जब आपको पता चल जाए कि ब्रेक शू का मसला नहीं है इसमें, तो फिर आपको यानी कि अगला स्टेप लेना है, और वो स्टेप है कि आपने यहाँ से इसका वॉशिंग ड्रम ये निकालना है। तो उसके लिए ये इसके 4 स्क्रू लगे होते हैं, तो आपने खोल लेने हैं और ऊपर से कवर हट जाएगा। फिर नीचे से आपने ये इसका एक स्क्रू उधर लगा होता है, एक पेच लगा होता है, उसको ये अंदर इसके आप देख रहे होंगे, ये खोल लेना है। तो ऊपर ड्रम आप जब ऊपर खींचेंगे तो ड्रम बाहर आ जाएगा। चलिए मैं ड्रम निकाल के वीडियो पे दोबारा आता हूँ, फिर इसको फिक्स करने की कोशिश करते हैं कि ये आवाज़ किस चीज़ की है। दोस्तों, ये इसका फॉल्ट मैंने ढूंढ लिया है, बड़ी मुश्किल से मिला है, क्योंकि हर चीज़ इसकी ओके थी, मशीन भी इतनी पुरानी नहीं थी। तो ये आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये जो इसका कंपनी ने एक नट लगाया हुआ है यहाँ पे, ये देखें आप, यहाँ पे आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये छोटा सा नट है, तो ये काफ़ी बार है, जो कि यहाँ पे इसके साथ जब ये स्पिन करती थी, स्पिन करता था, उसके नीचे दोस्तों पता है आपको स्प्रिंग होती है, तो वाइब्रेट होती है। तो जब वाइब्रेट करता था तो ये इस रबड़ के साथ
ये जो है रबड़ इसका, ये देखें ये सारा यहाँ से आपको मैं अंदर असल में दिखा नहीं सकता। ये मैंने हाथ लगाया तो सारा यहाँ से ये घिसा हुआ है। इसको ये स्क्रू लग के इसको ख़राब कर दिया उसने। तो इसी चीज़ की साउंड थी। तो अभी मैं इसको खोलूँगा और इसको इसके नट को काट दूँगा थोड़ा सा, या इसको जो भी इसका सेटिंग करनी हुई करके, क्योंकि टाइट तो ये फुल होगा, ये ज़्यादा बार है। जो जब वाइब्रेट होता था तो साइडों पे किनारों पे यहाँ पे लगता था, तो ये साउंड बहुत ज़्यादा साउंड होती थी। तो कस्टमर भी कह रहा था जब से हमने नहीं लिया, पहले कम साउंड थी तो अभी ज़्यादा हो गई है। तो पहले ये मसला था कि इसके जो स्प्रिंग थे वो हार्ड थे, जो इसको ज़्यादा वाइब्रेट नहीं होने दे रहे। आस्ता आस्ता इसके स्प्रिंग जो है वो थोड़े लूज़ हुए, तो इसने ये ज़्यादा साउंड पैदा करनी, वाइब्रेशन की वजह से यहाँ पे साइडों पे लगना शुरू हो गई। तो दोस्तों ये मैं इसको खोलता हूँ यहाँ से मोटर को, और इसको फिक्स करके आपको चला के दिखाऊंगा कि साउंड ख़त्म हो गई है। ये एक इस तरह का फॉल्ट है कि जो बहुत मुश्किल से मिलता है। तो इस तरह की कोई मशीन हो तो आप इस चीज़ को भी चेक कर लिया करें, साउंड को। ये कोई मसला बेरिंग शेयरिंग का तो नहीं होता ये। चलो मैं इसको फिक्स करता हूँ, फिर दोस्तों के साथ इसको चला के शेयर करता हूँ कैसे इसकी साउंड ख़त्म हुई है या नहीं। तो इसको खोलना आपने इस तरह है कि ये इसके नीचे स्प्रिंग के 3 पॉइंट होते हैं, इसके नीचे किस तरह के ये स्क्रू लगे होते हैं, ये आपने खोल लेनी है। और इसको थोड़ा सा इसको लॉक होते हैं, इसकी प्रेस करना है तो ये खुल जाएगी। इसकी लॉक होते हैं, ये लॉक को आपको प्रेस करेंगे तो ये इसके ये स्प्रिंग वाली जगह से यहाँ से खुल जाएगी। दोस्तों ये मैंने उसको फिक्स कर दिया है, दोबारा से मशीन लगा दी है, इसका नट वगैरह टाइट कर दिए हैं, स्क्रू को मैंने काट दिया है, वो साइडों पे भी नहीं लगेगा। इसकी आवाज़ की एक वजह इसकी सील भी होती है, लेकिन इस टाइम इसकी सील ठीक थी और वही नट इसका टच कर रहा था, इसकी वजह से इसकी साउंड थी। सील वगैरह ठीक थी। चले मैंने नट टाइट कर दिया, अभी इसको चला के देखते हैं कि इसका ये मसला फिक्स हो गया या नहीं हुआ। तो इसको मैंने प्लग इन कर दिया है, इसके बाद चलाते हैं इसको। दोस्तों मैंने चला दिया है, ये इसका स्पिनर चल रहा है माशाल्लाह अच्छे तरीके से, इसमें कोई साउंड नहीं है। इतनी हल्की सी साउंड होती है इसकी मोटर की, वो साउंड है। ये देखें इसको, ये चल रहा है लेकिन कोई साउंड नहीं है। दोस्तों कोई साउंड नहीं है, बिल्कुल का मसला फिक्स हो गया है। देखें दोबारा दोस्तों चल पड़ी है, किसी किस्म का कोई साउंड नहीं है। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, सेफ्टी का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।